नमस्कार, प्रणाम। आप लोगों के बीच एक बार फिर से मैं राजेश कुमार एक छोटी सी कविता लेकर आया हूँ। कविता का शीर्षक है मौन। सुनने का प्रयास करेंगे। अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, देखो रहकर तुम भी मौन। अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, देखो रहकर तुम भी मौन। पा जाओगे सहज में ही सब कुछ, जब सीख गए तुम रहना मौन। पा जाओगे सहज में ही सब कुछ, जब सीख गए तुम रहना मौन। अटल विश्वास जगाती मौन, नई जोश भर जाती मौन। नई उमंग जब लाती मौन, अद्भुत क्षमता विकसित कर एक नई विश्वास दिलाती मौन। अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, देखो रहकर तुम भी मौन। देखो रहकर तुम भी मौन। पलट के देखो इतिहास के पन्नों को, पलट के देखो इतिहास के पन्नों को, कई गाथाएं सुनाती मौन। पलट के देखो इतिहास के पन्नों को, कई गाथाएं सुनाती मौन। सूरवीर और संत फकीर, सूरवीर और संत फकीर सबने बनाई एक नई जमीर। सूरवीर और संत फकीर सबने बनाई एक नई जमीर। वहीं बस पीछे रह गया, वहीं बस पीछे रह गया, हथियार न था जिसका मौन। हथियार न था जिसका मौन। अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, देखो रहकर तुम भी मौन। देखो रहकर तुम भी मौन। गौतम बुद्ध गया के उर्वेला में, गौतम बुद्ध गया के उर्वेला में, चिंतन मंथन करने आए अकेला में। मन में थे उनके अनेकों प्रश्न, मन में थे उनके अनेकों प्रश्न, उत्तर ना पाकर हुए थे खिन्न। तब कर डाली तपस्या रह उसी वन में, तब कर डाली तपस्या रह उसी वन में। ज्ञान प्रकाशित हुआ रहकर उनको मौन, ज्ञान प्रकाशित हुआ रहकर उनको मौन। अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, देखो रहकर तुम भी मौन। देखो रहकर तुम भी मौन। मौन शक्ति को तुम भी समझो, मौन शक्ति को तुम भी समझो, उसके काबिल अपने को कर लो। मौन शक्ति को तुम भी समझो, उसके काबिल अपने को कर लो। एक नई पहचान बनाना है तो सीख लो रहना तुम भी मौन। एक नई पहचान बनाना है तो सीख लो रहना तुम भी मौन। अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, अर्जित करना है जब अद्भुत शक्ति, देखो रहकर तुम भी मौन। देखो रहकर तुम भी मौन। आखिरी लाइन में एक संदेश है मेरा। कहता राजेश इस समाज से, कहता राजेश इस समाज से, भ्रम दूर करो अपने दिमाग से। कहता राजेश इस समाज से, भ्रम दूर करो अपने दिमाग से। यह कायरों का अलंकार नहीं, यह कायरों का अलंकार नहीं, बल्कि वीरों का श्रृंगार है।